आज सुबह सुबह उठ के मैं जैसे ही अपने कमरे की तरफ देखती हूँ, मेरे कमरे की हालत बहुत ख़राब हो रही। तो मैं कमरे को लग जाता हूँ साफ़ करने में। कुछ टाइम बाद मैं कमरे की अच्छी प्रकार सफाई करने के बाद वहाँ बिस्तर-विस्तर बिछा के मैं आ जाता हूँ फूलों की तरफ। फूलों की हालत तो उससे भी ज़्यादा ख़राब होती, क्योंकि फूल कब से पानी भी नहीं डालता और गोड़े भी नहीं थे। तो फाइनली मैं लग जाता हूँ फूल को गोड़ने में। थोड़ी देर बाद गुड़ाई करने के बाद इसमें अच्छी प्रकार पानी भी डाल देता हूँ और फिर पूछता हूँ अपने घर के ढलुए से कुछ सवाल। तू चूहे कब मारेगा? तू चूहे कब मारेगा पहले बता। तू चूहा मारेगा नहीं मारेगा? हैं? चूहा मारेगा नहीं मारेगा? थोड़ी देर बाद मैं अपने लिए नहाने के लिए गर्म पानी रख देता हूँ, उसके बाद चले जाता हूँ शादी में अपने दोस्त के वहाँ। फिर मिलता हूँ अपने कुछ दोस्तों से जो बहुत टाइम बाद भी मिल लेते हैं। ये तो रोज़ मिलता है, एक बहुत टाइम बाद